સરગભા મહિલાની માતાએ આરોગ્ય અધિકારીને લેખિતમાં રજૂઆત કરી દિયો વિશ્વાસ હોસ્પિટલના ડોક્ટરે મહિલાના વર્તન કરી પીડિત મહિલાની પૂરતી સારવાર ના કરી હોવાનો આક્ષેપ કરાયા ડિલિવરી બાદ સરગભા મહિલાના સહ્ય દુખાવો ઉપડતા સારવારથી વિશ્વાસ હોસ્પિટલમાં લઈ ગયા હતા મહિલા સાથે ટોચડે ભર્યું વર્તન કરતા અને હોસ્પિટલમાં સારવાર અપાઈ હોસ્પિટલના ગાયને ડોક્ટરે ડિલેવરી સમયે સરગભા મહિલાને ડિલેવરી કરાવ્યા બાદ ટાંકા લીધા પણ પૂરતી સારવાર ન કરતા ટાંકા પાકી ગયો હોવાનો સરગફા મહિલાના પરિવારજનોએ આક્ષેપ કર્યા છે જેમાં સારવાર અર્થે ગયેલ મહિલાના પરિવારજનો સાથે પણ ડોક્ટરે તોછડે ભર્યું વર્તન કરતા ન્યાયની માંગણીને લઈ સદગભાવ મહિલાના પરિવારજનોએ દિયોદર પોલીસ મથક અને આરોગ્ય વિભાગને લેખિતમાં રજૂઆત કરી છે અમારી પુત્ર વધુને ડોક્ટરે બેદરકારી દાખવી સારવાર કરી નથી તે ઉસમાના પઠાણ મહિલાની સાસુ જણાવે છે આ બાબતે સરગભા મહિલાની સાસુ આક્ષેપ કરતા જણાવ્યું છે કે મારી પુત્ર વધુને અમે ત્યાં સારવાર માટે લઈ ગયા હતા જેમાં અમારી સાથે ડોક્ટરે ખોટું વર્તન કર્યું છે પરિભૂત્ર મહોતને આ સહય પિડા થઈ છે આવી હોસ્પિટલ માં કોઈ ન જવું જોઈએ આ હોસ્પિટલ માં એક દીકરીઓને ભોગ બનવું પડ્યો છે હવે કોઈ દીકરીને લઈને જતાં પણ વિચાર કરજો અમે પોલીસ મતખા કે લેખિત ફરિયાદ આપી છે આરોગ્ય વિભાગને પણ જાણ કરી છે તેવો સર્ગભાવ મહિલાની સાસુ જણાવે છે ગલિપસિંહ રાજપૂત જી ન્યૂઝ બરાસકાઠા મે સવાના આશ્રમ પઠાણ વાત કરી રહી હું મે લડકીની સાસુ હું ઓર ઉનકે સાથ મે હોસ્પિટલ મે હતી बराबर लड़की की बहुत उन्होंने पथरी घुमा दिए और जब उनको अंदर से बाहर निकाला तब हमने जाके उनसे बात की डॉक्टर लड़की को सूजन आ गया था उस, उसी दिन रात को लेकिन उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया तीन दिन हॉस्पिटल में दाखिल रखा लेकिन एक भी दिन ड्रेसिंग करने नहीं आए छुट्टी के टाइम पे जब मैंने बात की कि साहब इनको अब छुट्टी दे रहे हो तो आप आके इसका ड्रेसिंग कर लो और देख लो बोले कोई जरूरत नहीं ठीक है घर आने के बाद उसको तकलीफ ज्यादा हुई फिर हम लेके गए तो फिर पांच दिन के बाद वापस बुलाया वापस हम कल लेके गए तो उन्होंने बोलना ऐसा हुआ कि हम है ना आयुष्मान कार्ड में कोई सारवार देते नहीं है बराबर तो मैंने उनसे ऐसे बोला कि हमारे गांधाम में तो मैंने बोला अच्छी से सार देते और तीन दिन ड्रेसिंग सब करते कम्पलीट तो उन्होंने ऐसा बोला कहने कि है ना गंदा बोला मतलब बोलना नहीं चाहिए लेकिन मैं बता रही हूँ उन्होंने ऐसा बोला कि अगर ऐसा है ना तो गांधाम के डॉक्टर तो आयुष्मान कार्ड वालों की घान धोते होंगे हम नहीं धोते ऐसा बिल्कुल हमारे सामने बोला और हमारी बहुत बेइज्जती की इन्होंने लेकिन हम कुछ नहीं कर पाए हम दो लेडीज ही थे साथ में और लड़की स्टेचर सोई हुई थी उसका ड्रेसिंग चालू था उसकी वजह से हमारे इतना खाली बात करने की वजह से डॉक्टर ने उसको पूरे टाँके काट दिए सही पूरा शरीर खोल दिया है बराबर और उसमें रसी हो गई है परू हो गया है बराबर और ये डॉक्टर बोल रहे है कि अच्छा वो जल्दी लेके आए नहीं तो इन्फेक्शन होता लड़की की जान भी जा सकती थी बराबर और ऊपर से डॉक्टर ने ये भी बोला अभी यहाँ से आप बाहर निकल जाओ आपसे जो बंद पड़ता है वो आप करो आप केस भी करोगे तो मेरे को कोई कानून का डर नहीं है ऐसा सभीों ने बोल के हमको डराया धमकाया और हम लड़की को लेके घर पे आ गए नहीं करते बराबर ले से चलो हमको ऐसा लगा कि नसीक के हिसाब से फूल गए होंगे तो हम इलाज लेकिन उन्होंने वापस उसने इलाज किया ही नहीं और ये लड़की के साथ ये सब करने का मतलब ये है कि ये डॉक्टर किसी और मासूम लड़कियों की जिंदगी बर्बाद नहीं करे कोई भी हॉस्पिटल में जाता हो तो मत जाना बराबर नहीं तो पूरी लड़कियों की सब जिंदगी बर्बाद हो जाएगी कोई ध्यान देते नहीं है उधर और लड़कियां जो भी नर्सें हैं वहाँ पाँच है छह है जो भी है मेरे पास फोटो है उनका मैं आपको दूंगी वो फोटो वो नर्स पूरी ओपीडी में मोबाइल लेके जाती है बच्चा आने तक का वीडियो बनाती है बराबर हंसी मजाक करती है और मोबाइल में बात करते हुए टाँके ले रही है तो नहीं लड़की का कुछ किसी भी लड़की का कोई भी सारवार नहीं मिलेगा उधर बेकार हो जाएगी सारवार मिलेगी ही नहीं और डायर डॉक्टर रेस, ऐसे ही धमकी देते है कि जाओ गैस कर लो तो हम गरीब इंसान कहाँ जाएंगे इसलिए करके हमको ये सब करना पड़ा नहीं तो हम नहीं करते